स्तंभ माइक में रिकॉर्ड ये चूं चा वाली आवाजें सुनकर आप लोग भी हंसने लगोगे। नंबर 3, जब अक्षर पटेल बताते हैं कि ऋषभ पंत स्तंभ के पीछे कैसी अजीबोगरीब आवाजें निकालते हैं। वो बीच में आवाज भी जो निकलता है नंबर 2, स्तंभ माइक की बात हुई और रोहित शर्मा पीछे रह जाए, ऐसा कैसे हो सकता है? ये जैसू गली क्रिकेट खेल रहा है क्या? नीचे बैठ के रहे, जब तक बॉल खेलेगा नहीं उठलेगा नहीं, नीचे बैठ के रहे। फाइनली नंबर 1, भाई रोहित शर्मा की ये वाली क्लिप मुझे बहुत मुश्किल से मिली है, जब कुलदीप यादव थोड़ा ज्यादा विकेट लेने लगे थे। खेलने देना यार, अभी अभी आया, आड़ा मारने देना। एक आउट हुआ, आड़ा मारने